आप कहाँ से हैं? बिहार से हैं। बिहार से हैं। तो ये जो बीमारी थी तुम्हें साइटिका वाली और ये भी पहनता, तो ये कितने टाइम से था आपको? ये मेरा 4 साल से है। 4 साल से। 4 साल से कहाँ कहाँ दिखाया था आपने? मैंने BHU भी दिखाया, NMCH, PMCH, हाँ हाँ फिर एक पटना में है ऑर्थो का, हाँ हाँ और डॉक्टर रंजीत, हाँ हाँ। उनके यहाँ भी दिखाया मैं। अच्छा, वो सही नहीं हाँ, है? फिर मैं जिस जिले में रहता हूँ, गया जिला में हूँ, हाँ हाँ वहाँ पे मैं काफी हड्डी के डॉक्टर से और न्यूरो का डॉक्टर से मिला हूँ। हाँ हाँ। मतलब कहीं से कोई सही नहीं हुई? नहीं हुआ। हमारे धीरे जैसे धीरे जो हाँ। प्रॉब्लम है वो मेरा बढ़ते गया। अच्छा, जैसे हमारे जैसे इलाज भी ले चुके हैं आप? हाँ, आपके जैसे भी मैंने इलाज लिया एक बार। आपको हमें आपको भरोसा जीतने में आपने 4 घंटे लिए यहाँ आने के बाद में। मेनली मैं सोच रहा था कि दूर है हमारे हिसाब से, तो हम ठीक होंगे। मैं काम करता हूँ उसके हिसाब से मुझे टाइम निकालना ठीक होंगे नहीं होंगे, ये भी तो रहती है मन में, सस्पेंस लगता है। दिल में ये भी तो रहती है कि हम ठीक होंगे नहीं होंगे। तो ये बताइए, आपने मतलब चलो मुझे खुशी है, आपने 4 घंटे टाइम लिया अपना सोचने विचारने में, और आपने फिर उसके बाद में इलाज लिया। जी। इलाज लेने के बाद में हमने पहली सीटिंग दी थी तो आराम लगा आपको? हाँ बिल्कुल। दूसरी सीटिंग में? दूसरी सीटिंग में थोड़ा और अच्छा लगा। और अब तीसरी सीटिंग में क्या प्रॉब्लम है? तीसरी सीटिंग में बहुत अच्छा लग रहा है। अब उठ बैठ के देखना। अच्छा ये बता, किसी ने ऑपरेशन तो नहीं बोला था आपका? नहीं, अभी ऑपरेशन तक किसी ने नहीं बोला। उठने बैठने भी तो मैंने कर दिया होगा। हाँ, वो वजन उठाने बेड को? रेस्ट के लिए बोल देता है, लेकिन मैं कभी बेड रेस्ट नहीं। वजन उठाने को मैंने कर दिया था। हाँ, मैं आप उठ के बैठ के देखना, अभी कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, झुक नहीं पा रहे थे आप झुकने पहले? में भी कोई दिक्कत ये पता है झुक नहीं पा रहे थे? हाँ। मैंने दिखाया भी नहीं, था। पूरा दर्द करता था, ये घिसता था। हाँ, झुकने में। इधर आओ, ये भी एक पेशेंट है। वजन उठाने की मैंने कर दिया हुआ है तुमसे। हाँ, बने रहने इन्हें उठाओ, इन्हें उठाओ। 2 दिन ही हुए, तुम्हें ज्यादा नहीं हुआ। कोई दिक्कत? इसको तो 1 घंटा उठा के आ जाएंगे। 1 आध घंटे उठा लोगे नहीं? हाँ, तो इधर तो आप अच्छा, आप एक उसमें हुए थे दोनों। मैं सोच रहा एक ही जगह के आप दोनों। तो ये बताइए, मतलब क्या नाम है, हमारे इलाज से आप खुश हैं? बिल्कुल है? अगर कभी भी कोई प्रॉब्लम, आप वजन उठाना, काम करना, दौड़ना, भागना, कूदना, नब सारे काम करना, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आया हमारे पास आएगा जब तुम्हारा दिल करेगा। और बताओ, बिल्कुल ठीक है? सारे काम करना जो नॉर्मल थे, इस बीमारी से 4 साल पहले जैसे थे वैसे ही नॉर्मल तरीके से काम करना।